बना के फिर मेरे को उठा दो दिया। अभी पानी उतरा हुआ है, पानी उतना चढ़ा हुआ होता है भाई, उतरा ही हो पता है ना। मजे मजे से बहुत घूमे रोडों में बता रहा हूँ, यहाँ पर सुकून से जाना, कोई जल्दी नहीं। खतरनाक रोडे घुआ कर वो तो ऐसे सुमियानी समंदर है ना। ओ पानी है ना आगे जो फुटा है। अच्छा, तो उतर ही है। हाँ लहरें नजर आ तो रही हैं यहाँ तक भी। वो है ना ये तो खच्चर ही है। वीडियो में ऐसा नहीं बोला है। चलिए कैसी बातें कर रहे हो। बाहर हो क्या सही है। हां खटर कर लीजिए बाहर का जो भी तीनों दी बाजू जेको मिलन से आने वाला सही है। इस टाइम पे मौजूद है हम लोग और हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम 12 जानवर हमने खरीद लिए और माशाल्लाह देखने कितने खूबसूरत प्यारे जानवर हैं और ये सब्जियां यही बना ना इधर ही बना रहे हैं इसका भी और उसका भी। ये आप अलग अलग भी साथ की तस्वीर बना दें। मैंने सारे भी ना बनाई पहले की भी ना, ताकि पता चले कौन कौन चले जाओ ना पर ना से निकाल लिया फोटो। बाबू हम लोग बलूचिस्तान गए हुए हैं कुर्बानी के जानवर
जानवर लेने के लिए। बाबू जगह तो आप बताओगे कौन सी है ना? ये तो कोई सीमेंट फैक्ट्री है, कोई डीजी सीमेंट फैक्ट्री नहीं है, वो ही है यहाँ पे बलूचिस्तान में। बताओ कौन सी जगह पे है, अगर आप पहचान सकते हो तो। ये इसका मेन गेट आने वाला है। बलूचिस्तान में है इस वक्त हम लोग, द बलूचिस्तान ना